हे दोस्तों, चटपट टीवी में आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को जरूर दबाइए। दोस्तों, आज मैं आपके लिए इंटरेस्टिंग सा थॉनस का टॉय ला लिया हूँ। अगर आप इसे बाई करना चाह रहे तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से बाई कर सकते हैं। एवेंजर इन्फिनिटी वॉर 3 का थॉनस का टॉय ज़बरदस्त है यार, मज़ेदार। हल्क है यहाँ, स्पाइडरमैन है, थॉनस है, थॉर है। अगला मैं किसका टॉय लाऊं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। यहाँ पर दिया है स्पीच साउंड इफेक्ट दिया है एवेंजर 3 इन्फिनिटी वॉर की तरफ से। और यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर है हल्क। और यहाँ पर आपको अलग अलग टाइप्स के टॉयस मिल जाएंगे। अगर आप पूरों को देखना चाह रहे हो तो नीचे कमेंट करके बताना ज़रूर, तो मैं कोशिश करूँगा कि सारों के वीडियोस लाऊं आपके लिए टॉयस के। तो मैं इसको कट कर लेता हूँ यहाँ से, और इसमें निकाल लेंगे हम ऊपर से। तो हमने इसको ऊपर से निकाल लिया है, और इसको थॉनस को बाहर खींचते हैं हम। तो हमने थॉनस को बाहर निकाल लिया है, और आप देख सकते हैं ये बहुत ही ब्लू कलर का है, और इसके हाथ पर पूरे स्टोन्स है यार, पूरे कलर के स्टोन्स है। तो हम इसको ऐसा करके निकाल लेते हैं बाहर। तो हमने इसको निकाल लिया है बाहर, और आप देख सकते हैं बहुत ही स्टाइलिश दिया गया है थॉनस को। थॉमस नहीं, थॉनस, कुछ लोग थॉमस बोल देते हैं। और ये देख सकते हैं इसका फेस हिलता है, और ये ऊपर नीचे होता है यार फेस। थॉनस की बॉडी देखो यार, बाइसेप ट्राइसेप देखो, क्या जिम जाता है, कैसे जिम जाता है पता नहीं यार। इसका अंडा देखो, शोल्डर देखो, क्या देखो यार, मज़ेदार है यार, मज़ेदार। और इसके लेग्स भी मूव करते हैं। और यहाँ पर देखिए इन्फिनिटी स्टोन्स के इसका वो भी है, और इसका ये भी है, ज़बरदस्त है यार। आप यहाँ पर देखिए, और इसमें आपको यहाँ पर बैटरीज दी गई है। तो हम यहाँ से दबाएंगे तो इसको ये वॉइस कैसा करता है पता नहीं। वाह, देखिए आप, यहाँ दबाओगे तो ये आवाज़ करेगा, एवेंजर्स। इसका फेस भी हिलता है यार। तो मैं आपको सामने से दिखाता हूँ मैं खड़ा। दोस्तों, वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। अगर आप इसे बाई करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से बाई कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए इंटरेस्टिंग चीज़ों के साथ। अब तक के लिए चटपट टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाय।